स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे YouTube चैनल में एक नई वीडियो के साथ। तो दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो और दिखाते हैं आज आपको निपॉन की साउंड टेस्टिंग। तो हमारे पास निपॉन के 9 एंड्रॉयड में 3 मॉडल आते हैं। तो जैसे कि देख सकते हो आप, ये मेरे हाथ पे है निपॉन एंड्रॉयड 9 प्रो। तो इसमें दोस्तों इन्होंने निपॉन के 9 प्रो में ही 3 मॉडल निकाल दिए हैं और मैं आपको दिखाऊंगा इसकी अनबॉक्सिंग। पहले ही मैंने वीडियो बना रखी हो, जाके आप चेकआउट कर लेना। और आज इसका साउंड टेस्ट करेंगे। और इसमें पहले यहीं तक आता था हमें, और अभी जो मिल रहा है हमें इसमें माइक मिल जाता है और एक ऑप्शन इसमें और आ गया दोस्तों, टी लिंक करके। तो उसमें जो भी आपकी समस्या थी मैपिंग की, मैप स्लो चलने की, वो समस्या सॉल्व कर दी है। और अब आपका इससे एंड्रॉयड और एप्पल कारप्ले दोनों प्ले होंगे इससे। तो दोस्तों इसका प्राइस भी कुछ ड्रॉप हुआ है, प्राइस भी मैं डाल दूंगा इसका क्या है करके। और तो इसका मैं साउंड टेस्ट दिखाता हूँ आज आपको। और अनबॉक्सिंग वीडियो आपने नहीं देखी तो आप इसकी अनबॉक्सिंग वीडियो देख लीजिए। तो दोस्तों ये हमने जोड़ दिया है बैटरी से, और ये इधर हमने जो है सोनी के स्पीकर लगाए हैं इसमें। ये 9 इंच के ओवल स्पीकर हैं, ये हमने इसमें सोनी के लगा दिए हैं इसमें। और दूसरा ये हमारे एंड्रॉयड 9 प्रो डिस्प्ले है। कुछ इस तरीके से इसका इंटरफेस है। कई लोगों को ये डाउट था कि इसका साउंड क्वालिटी कैसा है, तो आज हम साउंड टेस्ट इसका लेके आए हैं। और साउंड टेस्ट सुनने से पहले आपको हेडफोन का यूज करना पड़ेगा दोस्तों, तभी आपको क्लियर साउंड का पता लगेगा। तो कुछ इस तरह से इंटरफेस आता है इसका। और इधर ये होम में जाएंगे और ये ऐप है हमारे, इसका वॉलपेपर भी आप चेंज कर सकते हैं। और तो इसमें आपको हमने म्यूजिक में जाना है, तो मैं म्यूजिक टेस्ट करा देता हूँ इसका आपको। ये रहा।
तो दोस्तों आपने साउंड क्वालिटी सुन ली होगी इसकी। और मैंने इसमें सोनी के 600 वाट स्पीकर जोड़े थे, जिसका स्पीकर पावर वाट था 600 और RMS पावर था 100 वाट। तो दोस्तों साउंड इसका बहुत प्यारा है, अच्छा साउंड है, धमक अच्छी है। जिसके भी मन में एक डाउट था कि साउंड कैसा है इसको, तो आप साउंड क्वालिटी से बेफिक्र रहें, साउंड इसका अच्छा है। और जो मैप स्लो चलने की दिक्कत थी वो भी इसमें इन्होंने सॉल्व कर दी है नए वर्जन में। इसी में 3 वर्जन जो आए हैं, जो इसका तीसरा अभी न्यू वर्जन अपग्रेड वर्जन आया है, तो उसमें भी इन्होंने वो परेशानी सॉल्व कर दी। तो साउंड को लेकर आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, साउंड इसका बहुत अच्छा है। मारुति वालों का ऑफिशियल ब्रांड है निपॉन का। और अभी इसका प्राइस जो आ गया दोस्तों 9,999 रुपये आ गया है, तो प्राइस ड्रॉप हुआ है। तो आप कहीं से भी मार्केट से लगा सकते हैं, इसका बहुत बढ़िया है निपॉन कंपनी का। तो ये था एक दोस्तों छोटी सी वीडियो। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, और वीडियो में बताएं दोस्तों आपको इसका साउंड क्वालिटी कैसे लगी।